Good morning, 12th standard. Today we are just going to discuss about the octahedral voids. As in my previous one video, we have discussed all the topic, including the voids also, that is tetrahedral and octahedral void. But in a particular manner, I am going to explain it with you the help of your NCERT book. So, beta, we have already discussed about closed packing in three dimensions, which I explained in my previous video with the help of the coins of closed packing in one dimension and in two dimension. If we are talking about the closed packing in three dimensions, so three-dimensional closed packing from two-dimensional square closed packed layer. Pehle isko dekhiye, have a look on the figure. यहां पर देखो तो अगर हम स्क्वायर क्लोज्ड पैक्ड लेयर एक के ऊपर एक रखते जाते हैं जैसे कि हम सिंपली टू डायमेंशनल स्क्वायर क्लोज पैकिंग में कर रहे थे तो वी गेट दिस टाइप ऑफ अ स्ट्रक्चर इन 3D हमें ऐसे एक स्ट्रक्चर मिलेगा ठीक है एंड इन दिस अरेंजमेंट स्फीयर्स ऑफ बोथ लेयर्स दैट आर परफेक्टली अलाइंड हॉरिजॉन्टली एज वेल एज वर्टिकली ठीक है तो ऐसे भी और ऐसे भी ये क्या है परफेक्टली अरेंज्ड होते हैं एंड एज यू कैन सी इन दिस फिगर सिमिलरली वी कैन प्लेस मोर लेयर्स अबव दिस वन एक के बाद एक के बाद एक एक करते जाएंगे सो इन दिस टाइप ऑफ अ स्ट्रक्चर इफ वी आर taking more than one layers and arrange it in the same manner then we will get AAA type pattern ठीक है and this lattice which generate after AAA type pattern that is known as simple cubic lattice and its unit cell is primitive cubic unit cell ठीक है ये वाला इसमें अगर आप ध्यान से देखें तो there is a void create येरा you can just they please just have a look this is ये cubic closed packing हो गई and if you can see here this is a void created this is a tetrahedral void created here now three dimensional when we are talking about three dimensional closed packing from two dimensional hexagonal closed packed layers ठीक है तो इस वाले के अंदर आपके दो situations हो सकते हैं first one is Placing second layer over the first layer. Now, अगर मैंने एक layer ये है और इसके नीचे एक layer इस तरीके से जो हल्की pink color की rings हैं ये देखो ये वाली ठीक है ये वाली मैं दिखा देती हूँ this one ठीक ये वाली fine बेटा एक layer ऐसी बनाई है और एक layer आपकी ये dark red color के rings की जा रही है और एक बहुत light pink color की जा रही है So, if we place the two layers like this and if we keep on placing them that A layer and the another one layer also in that manner that the sphere of the second layer are placed in the depression of the first layer ठीक है तो second layer का sphere कहाँ पे आएगा depression of first layer में and since the sphere of the two layers they are aligned differently वो अलग अलग align करेंगी ये देखो जैसे ये रही आपकी मेरे सर्कल्स उतने अच्छे नहीं बन पा रहे हैं बट दीज सर्कल्स आर इन कॉन्टेक्ट विद ईच अदर सो दे जस्ट अलाइन इन दिस वन मैनर यू कैन जस्ट ओपन योर बुक एनसीईआरटी बुक एंड सी इट फ्रॉम देयर आल्सो सो दीज अलाइंड डिफरेंटली एंड इन दिस वन केस इफ यू कैन सी देयर इज सेकेंड लेयर इन दिस वन फिगर यू कैन सी टू टाइप्स ऑफ वॉइड्स हियर फाइन वॉइड्स मीन्स The open space, ठीक है empty space which you can say. So there is no only triangular voids occur like when first layer and second layer is matching like this, then there is a triangular void of the first layer are covered by the spheres of second layer, and this gives a rise to the different arrangement. Whereas a sphere of second layer above the void of first layer or vice versa a tetrahedral void तो बेटा इसमें आपके कैसे कैसे voids आए हैं सारे के सारे voids same नहीं थे आपका tetrahedral void भी आया है और आपका एक void इसको हमने tetrahedral void क्यों कहा because it is overlapped by मैं चलो यही बता देती हूँ आपको इस वाली figure में देखिए one circle this is two circle ठीक है it is created by this is another one circle three fine
एंड द फोर्थ वन इज दिस डार्क पिंक. तो देयर आर फोर सर्कल्स प्रेजेंट इन इट एंड बिकॉज ऑफ प्रेजेंस ऑफ दीज फोर सर्कल, तीन सर्कल आपके एक लेयर में नीचे और एक सर्कल ऊपर आया, तो सच अ वॉइड विच इज क्रिएटेड दैट इज नोन एज अ टेट्राहेड्रल होल और टेट्राहेड्रल वॉइड बिकॉज इट इज मेड, इट इज प्रिपेयर्ड लाइक अ टेट्राहेड्रन. इसकी शेप जो होती है टेट्राहेड्रन की तरह होती है. ये फॉर्म्ड होता है आपके चार सर्कल के वजह से, तो दिस इज टेट्राहेड्रल वॉइड. नाउ वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द अनदर वन वॉइड विच इज मार्क्ड एज ओ. ओ नाउ इन दिस वन यू कैन सी हियर दिस वन सर्कल डार्क पिंक, दिस वन टू डार्क पिंक, दिस वन थ्री डार्क पिंक. ये तीन डार्क पिंक है, ठीक है. अनदर वन, तीन अगर आप देखो बेटा तो तीन नीचे के आपके लाइट पिंक भी आए हैं. जैसे एज यू कैन सी हियर द थ्री ब्लू रिंग्स आर लाइंग इन एट वन प्लेस और एक लेयर में, और उसके ऊपर तीन और आपके डार्क पिंक कलर के आ गए. सो इफ द वॉइड और होल इज क्रिएटेड बाय द सराउंडेड बाय द सिक्स स्फीयर्स, थ्री ऑन द डाउनवर्ड मीन्स वन लेयर एंड थ्री ऑन द अपर वन लेयर, देन होल और वॉइड विच इज क्रिएटेड दैट इज नोन एज ऑक्टाहेड्रल होल और ऑक्टाहेड्रल वॉइड. तो छह स्पीयर से अगर सराउंडेड होगा वॉइड तो वो ऑक्टाहेड्रल वॉइड होगा, और अगर चार स्पीयर से सराउंडेड होगा जिसमें कि तीन स्पीयर्स एक लेयर में और एक स्पीयर एक लेयर में आता है, तो उसे हम टेट्राहेड्रल वॉइड कहते हैं. ठीक है, क्लियर हो गया. नेक्स्ट आ जाता है कि ऑक्टाहेड्रल और वॉइड तुम्हारे ऑक्टाहेड्रल एंड टेट्राहेड्रल वॉइड्स कितने जनरेट होंगे. सो देयर इज अ जनरली वन डायरेक्ट फॉर्मूला फॉर दैट. लाइक इफ वी सपोज दैट द नंबर ऑफ क्लोज्ड पैक्ड स्फीयर्स इज इक्वल्स टू एन, देन ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स जनरेटेड दैट विल बी ऑल्सो इक्वल्स टू एन नंबर, वेयर एज टेट्राहेड्रल वॉइड्स इज डबल ऑफ एन. मीन्स जितने आपके स्फीयर्स हैं उतना ही ऑक्टाहेड्रल वॉइड है, और अगर उससे मल्टीप्लाइड बाय टू कर दो तो वो क्या बन जाएगा हमारा 2n. सो दिस इज ऑल अबाउट योर बेटा ऑक्टाहेड्रल एंड टेट्राहेड्रल वॉइड. नाउ देयर इज द अनदर वन रेन प्लेसिंग थर्ड लेयर ओवर द सेकेंड लेयर. इसके लिए बच्चे मैं आपको एक यूट्यूब लिंक भेजूंगी, जस्ट गो एंड वॉच दैट फ्रॉम देयर बिकॉज दिस इज कम्प्लीटली अ 3D वन अरेंजमेंट. सो इट्स अ लिटिल बिट मोर डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड इट इन दिस, एंड एज आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू, मैंने ये आपको पहले भी समझाया हुआ है कि देखो इसमें हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग के अंदर क्या करेंगे. एक लेयर लेंगे आप ए सेटअप की, देन एक ले लेंगे थ्री स्फीयर्स वाली बी लेयर, देन ए बी अगर इस टाइप का पैटर्न करते हैं तो वी गेट हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग हमें ऐसे मिलती है जिसमें छह स्फीयर्स एक लेयर में होंगे, फिर तीन स्फीयर्स, फिर छह स्फीयर, फिर तीन स्फीयर. वेयर एज इफ वी डू द पैकिंग ऑफ ए छह स्फीयर, देन थ्री स्फीयर्स, देन थ्री स्फीयर्स, एंड देन अगेन क्या आपका सिक्स स्फीयर्स. सो इन दिस वन पैटर्न वी गेट द पैकिंग क्यूबिक क्लोज पैकिंग, और हमारी पैकिंग वो इस तरीके की होती है. और दिस इज द वेन वी आर प्लेसिंग अ थर्ड लेयर ओवर द सेकेंड लेयर. दो लेयर्स हमने अभी तक समझी थी, अगर इसके ऊपर हम थर्ड लेयर भी करते हैं तो हम HCP हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग या क्यूबिक क्लोज पैकिंग क्या करते हैं अचीव करते हैं. ठीक है, सो दीज आर, और इस वाली पैकिंग से हमें क्या होता है वी कवर्ड ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स ऑल्सो. ठीक है, सो दिस इज ऑल अबाउट योर वॉइड्स. आई विल सेंड यू अ लिंक ऑल्सो ऑफ यूट्यूब विच यू गो थ्रू इट, एंड होपफुली द टॉपिक विल बी क्लियर टू ऑल ऑफ यू. थैंक यू.